जय श्री राम मित्रों। आज अभिषेक मोबाइल पे भैया लोग आए, सब लोगों ने मोबाइल लिया, गिफ्ट सबको मिली। मिली। एक और सवाल पूछ रहा हूँ, जो भी सही जवाब देगा इस बैग को हम उसको एकदम फ्री गिफ्ट कर देंगे। अभी आप ऐसा कौन सा जानवर है जो लगातार 3 साल तक खड़ा रह सकता बिना बैठे? बताओ। लड़ैया। लड़ैया नहीं, ऊँट। ऊँट बिल्कुल सही जवाब है भैया, ऊँट। ये आपका बैग कहाँ से आया भैया? मैं आउरी मेगा ड्रीम कॉलोनी से। अच्छा भैया, आपको क्या मतलब ऊँट? आपने बिल्कुल सही जवाब दिया है। तो दोस्तों, इस वीडियो को ज्यादा शेयर करें, लाइक करें, आपको भी गिफ्टें मिलेंगी। और ऑफर्स अभिषेक मोबाइल पे कभी खत्म ना हुए हैं ना होंगे। थैंक यू।